हमें दिखी नहीं रही है, पता नहीं कहाँ। अबे वो देखो ऊपर, अबे ऊपर देखना, ऊपर वो देख। अरे यार वो देखो। अरे कहाँ? छत पे? छत पे नहीं दिख रही है। खाने वाली चीज दिख जाएगी। अरे बताओ तो कहाँ पे भाई समझ गया चोरी क्यों होती घर में। वो देख ऊपर, वो दिखी अब। दिखी। भगाओ उसको ऊपर से। कैसे भगाए? तुम समझो, भगाओ जल्दी। छुपकली, एक जंगल था, वहाँ पे एक घर था। बातें ना करो उससे। उसमें एक छुपकली रहती थी। अरे तो ये क्या कर रहे हो यार? अरे कहानी सुना रहे यार, डर के भाग जाएगी, भूतिया कहानी सुनने। अच्छा सुनाओ, देखे भागती कि नहीं। तो उसके अंदर एक दिन वाह आग वाह, लग क्या गई डरावनी कहानी। और वो छुपकली गिर गई। इतनी घटिया कहानी सुना रहे हो, नहीं डर रही है? नहीं, रुको झाड़ू लेके आ रहे हैं। हाँ जल्दी लेके आओ।